में है इमरजेंसी पैनिक सिस्टम। बाथरूम और टॉयलेट के लिए यूज़ किया जाता है। ये डोर पे असेंबल किया जाता है और इसका कलर नॉर्मली ग्रीन रहेगी। जब कोई पेशेंट या कोई इमरजेंसी हालत में कोई इस स्ट्रिंग को खींचता है तो ये अलार्म बजने लगता है और इसका डोर के ऊपर जो इंडिकेटर है उसका कलर चेंज हो जाती है और कोई अटेंडेंट आके इसको कैंसिल कर सकता है और ये फिर से नॉर्मल स्टेज पे आ जाती है।